তো দু বছর পরে আবার আজকে দীপঙ্গদার ফার্মে যাচ্ছি কাকদ্বীপ। আজকে এই আজকের ট্যুরে বা আজকে জার্নিতে আমাদের সঙ্গে কে কে আছে দেখিয়ে দিই। প্রথমে আছে মনোশিস, আচ্ছা তারপরে আছে, আচ্ছা মনোশিস আছে আমাদের পাইলট, হ্যাঁ ওরই গাড়িতে করে যাওয়া হচ্ছে। হ্যাঁ নমস্কার করতো, গাড়ি ছেড়ে নমস্কার করো না, তাহলে আবার আমাদের সবাই নমস্কার করবে। আচ্ছা পিছনে আছে রাজীব দা, তারপরে আছে জ্যাকো, আর তারপরে আছে আমাদের ছোদ্দা। নমস্কার, সমস্ত কিছু ব্যাপার আপনাদের সঙ্গে তুলে ধরবো, আপনাদেরকে দেখাবো, আশা করি আপনারা পুরো ভিডিওটাকে খুব এনজয় করবেন। থ্যাংক ইউ। তো গঙ্গার পাড়ে বসে একটু সুন্দর করে আমরা একটু টিফিন করবো। এই হাওয়া এই গরমে যে কী ভালো লাগছে, তো একটু টিফিন করবো আমরা, পাউরি খাবো, ঠান্ডা জল খাবো, তারপরে গাড়ি করে যাবো। ছোদ্দাকে জিজ্ঞেস করো, ছোদ্দা কেমন লাগছে তোমার বল। আমরা বেরিয়েছি প্রায় 3 ঘন্টা হয়ে গেল। হ্যাঁ 3 ঘন্টা হয়ে গেল, 3 ঘন্টা অলরেডি জার্নি হয়ে গেছে, আর এখান থেকে 1 ঘন্টা লাগে। 1 ঘন্টা লাগে, 1 ঘন্টা লাগবে, 1 ঘন্টা মতো ওখানে পৌঁছে। সমুদ্রের পারে চা খাওয়ার মজাটাই আলাদা। কি মজা, হ্যাঁ বলো। গঙ্গা তো, ও সরি সরি, হ্যাঁ গঙ্গার পারে। মানে কিছু পার্টি আছে ঠান্ডা খাবার, আবার কিছু লোক আছে গরম খাবার। ঠান্ডা গরম খাবার, গরম ঠান্ডা খাবার, ঠান্ডা খাচ্ছি আমরা, বুড়ো হয়ে গেছি আমরা ঠান্ডা। খুব ভালো লাগছে আমার, এত সুন্দর মানে এত এত সুন্দর লাগছে সত্যি, গঙ্গার পাড়ে এভাবে অনেকদিন পর বসে। হ্যাঁ তারা ঘুরো একটা পর একটা সিটু, ওই আমার বাদ দিয়ে রিল্যাক্সে বসে যে আমার চা খাচ্ছি, একটা অন্যরকমই আনন্দটা খুব ভালো লাগছে। হ্যাঁ মাঝে মাঝে একটা দুটো এরকম হওয়া উচিত, বড্ড রোবট হয়ে যাচ্ছে, এত যান্ত্রিক জীবন হয়ে যাচ্ছে না আমাদের। হ্যাঁ একটু এরকম লাগে। ছোদা চলো, ময়না খিদা পেয়ে গেছে আবার, দেরি কথা আগে বলতে হবে। এসেছিল নারী বাচ্চা, দেখুন রুদ্রকে। হ্যাঁ মানে 3 বছর আগে যখন আমি ফার্মে এসেছিলাম তখন 3 মাসের বা 4 মাসের ছিল, আমার কোলে করে নিয়ে একে আমি মানে একে কোলে করে নিয়ে আমি ফার্মে ঘুরেছিলাম, আপনারা দেখেছিলেন হয়তো, যারা ভিডিও দেখেছেন জানেন। আর সেই রুদ্র দেখুন কত বড় হয়ে গেছে, আর দীপঙ্গদা বৌদির কাছে শুনলাম একদম মানে আমাদের মতোই পাগল হয়েছে, এখন থেকে পাখি ছাড়া কিচ্ছু বোঝে না। এই রুদ্র হাই করে দাও, বলে হাই, ওই দেখুন আবার হাইও করছি। হ্যাঁ তো যাই হোক ফাইনালি আমার চলে এসেছি। হ্যাঁ ছোদ্দা আছেন, রাজীব দা আছেন, মনোশিস আছে, আমাদের গাঙ্গুলি দা আছেন। তো আসতেই একটা মানে দীপঙ্গদা খাওয়া দাওয়া ভরে দিয়েছে টেবিলে, তো খাওয়া দাওয়া করার পরে আমরা কাজবাজ শুরু করবো, এবং দীপঙ্গদার যে স্টোর করেছেন নতুন বা কী কী জিনিস আছে সেগুলো সব কিছু নিয়ে দীপঙ্গকে নিয়ে ভিডিও করা হবে, আপনারা দেখতে থাকুন। হ্যাঁ এক এক করে আমরা সব কিছু কভার করবো, কিন্তু তার আগে আমরা খাওয়া দাওয়া করিনি, কারণ ময়না আর থাকতে পারছে না, পেটে হাত দিয়ে ফেলেছে অলরেডি ময়না। হ্যাঁ হ্যাঁ আর রুদ্র আছে, রুদ্র দেখাশোনা করছে, মানে এবার আমাদের খাওয়া দাওয়া যা করা সব রুদ্রই করছে। তাই তো রুদ্র, রুদ্র আরেকবার হাই করে দাও, আরেকবার হাই করে দাও। হ্যাঁ আরেকবার হাই করে দিয়েছে। দাদা বসলাম তাহলে। হ্যাঁ হ্যাঁ দাদা বসো বসো। তো আপ সবকো ফির সে একবার ওয়েলকাম করেন দীপঙ্গদা কে বার্ড ফার্ম পে। হ্যাঁ আপ সবকো ওয়েলকাম করেন কলকাতা লাভ বার্ড পে।
तो दादा कैसे हैं आप, पहले बताइए। बिल्कुल ठीक हूँ। और अविनाश दा जब भी आते हैं तो वो दिन तो पूरा दिन बन जाता है एकदम बढ़िया सा, क्योंकि अविनाश दा का जैसे नॉलेज है वैसे ही एंटरटेनिंग, हमेशा तो मतलब हंसते रहते हैं। मतलब अविनाश दा जिस दिन आते हैं उस दिन पूरा दिन बहुत खुशी खुशी बीत जाता है। और उसी के साथ दादा मतलब जेठू तो इससे पहले आया था दो बार, एक बार आया था शायद, एक ही बार आया था, और उसके बाद फर्स्ट टाइम दादा। और सच में दादा बहुत बहुत अच्छा लग रहा है कि मतलब का टाइम में ऐसे 4 घंटे लग गया कलकत्ता से, तो इतना हम लोग टायर्ड हो गए थे, इतना गर्मी था, तो पूरा एनर्जी एकदम रिबिल्ड हो गया इधर आके, एकदम फ्रेश लग रहा है कि ऐसे लग रहा है कि पास का घर से हम हाँ एकदम पूरा एनर्जी गर्मी में एकदम रियल 40 डिग्री टेम्परेचर में हम लोग आए, लेकिन कोई कष्ट नहीं आया। हम लोग ये सोच रहे थे कब पहुँचेंगे। अच्छा अच्छा, मोइनाक है पीछे, खूब इंजॉय करें, फर्स्ट टाइम है मोइनाक, राजीव दा का आसो ना, तुम्हें राजीव दा मोइनाक का फर्स्ट टाइम है इंजॉयिंग। तो पहले कहना चाहेंगे दीपक, दूसरे बार जाने के पहले पहले दीपंकर दा को कॉन्ग्रेचुलेसन कहेंगे, क्योंकि हम लोग का जो चैनल है पहले दीपंकर 1 मिलियन सब्सक्राइबर हाँ कम्प्लीट किया है, एक ग्रेट अचीवमेंट है, मतलब एक बढ़िया अचीवमेंट है। और ये सिर्फ दीपंकर दा के लिए नहीं, आपके लिए, मेरे लिए नहीं, ऑल ओवर इंडिया का जितना भी बर्ड लवर है सबके लिए प्राइड है, सबके लिए हम लोग गर्व करते हैं। जो बर्ड ब्रीडिंग फील्ड में जो कोई देखता नहीं है हाँ, सब्सक्रिप्शन करना बा 1 लाख होना ये तो काफ़ी दूर की बात है, वहाँ पे 1 मिलियन सब्सक्राइबर करना एक इम्पॉसिबल चीज़ को पॉसिबल। इस फील्ड में थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा नहीं दादा, ये आपका बिहेवियर, आपका ये पैशन, आपका लगाव, इसके वजह से जो हो सकता है, आपने एक इम्पॉसिबल चीज़ को था पॉसिबल करके दिखाया। और काफ़ी सारा न्यू फैंसर, मेरा तो 3-4 साल 5 साल हो गया, मैं अभी न्यू फैंसर नहीं बोल सकता, लेकिन काफ़ी सारा न्यू फैंसर को दादा आप इंस्पायर करते हैं। एक्चुअली आपको देख के बार्ड ब्रीडिंग फील्ड पे आते हैं, यूट्यूब में चैनल अभी ओपन कर रहे हैं, सब काम कर रहे हैं, सब आपको देख के इंस्पायर होकर, ये जो इंस्पिरेशन मिला इसके लिए दादा हम सबकी तरफ से आपको थैंक यू दादा। कोई बात नहीं, हाँ हर एक का अंदर अगर वो ह्यूमन है तो उनका अंदर बर्ड लव रहता है, बर्ड का प्रति प्यार रहता है, लेकिन मतलब वो एक्सप्रेस हो नहीं पाता है, ऐसे सिचुएशन नहीं बनता है, बार्ड्स का करीब वो आ नहीं पाते हैं दूर से ही। अगर कोई भी अगर कोई कहता है कि मैं बर्ड लवर नहीं हूँ और 10 दिन या 15 दिन ज़बरदस्ती उनके करीब कोई बार्ड को रख दिया जाए तो 15 दिन के बाद वो देखिएगा वो बर्ड लवर मतलब अटैचमेंट बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो काफ़ी दिन के बाद हाँ किसी दिपंगा दा फार्म में नहीं, लास्ट टाइम आए थे कागदीप कैंप के लिए आए थे, हेल्पलेस पीपल के जो हम लोग काम अरेंज किया था उसके लिए आए थे, लेकिन उस टाइम तो फार्म विजिट करने के लिए बाढ़ देखने के लिए नहीं आए थे, एक इमरजेंसी पर्पज़ पे आए थे। तो काफ़ी दिन के बाद सबको लेके अच्छोद दा काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, मोइनाक के हाथ में मंगा है मोनोसी से, तो पिछले टाइम जब आए थे तब से काफ़ी ज़्यादा काफ़ी सारा बार्स हो गया है इस फार्म पे, काफ़ी कम टाइम में दीपंकर दा ने काफ़ी इम्प्रूव किया है, काफ़ी सारा बार्स पैरोट का यहाँ पे इंक्रीज़ किया है दीपंकर दा ने। तो दादा हाउ यू फीलिंग दादा, प्लीज टेल मी, ब्यूटीफुल असाधारण बाबा इसी तो बाबा कथा मन पड़े খুব ভালো অসাধারণ সত্যি দেখা যায় না বিদেশে এরকম কনসেপ্ট আছে এদেশে করে দেখা যায় না तो और मेरा वीडियो थोड़ा सा एंटरटेनिंग बनाता था, गांव घूमना वगैरह, तो लोग आते थे वीडियो देखते थे, तो देखते देखते धीरे धीरे उन लोगों का भी लगाव बढ़ने लगा बाढ़ के प्रति, और धीरे धीरे अटैच होते होते घर में बाढ़ रखना शुरू कर दिया ऐसे। और एक चीज़ कहेंगे, देखिए आज से तीन साल पहले फर्स्ट टाइम मैं विजिट किया था दादा के यहाँ पे, तब दादा के पास जो बाढ़ था और 3 साल के बाद जब मैं आके देख रहा हूँ, मतलब ह्यूज डिफरेंस दादा, तब शायद 2-4 पेयर मतलब गिनती में आता था सनकुनूर के पैरोट, और अभी ऐसा कोई बार्ड्स नहीं है पैरोट टाइप पैरोट कैटेगरी में हाँ। बॉलीवियन मैकाओ देखिए, मैंने मतलब फर्स्ट टाइम देखा हूँ, इतना हेल्दी इतना हाँ इतना फ्रेश बार्ड्स बॉलीवियन मैकाओ, आपको शायद समझ में नहीं आएगा, काफ़ी दूर से है हाँ, जो लोग आए हैं उनको पता होगा,
तो इस तरह का मेंटेनेंस, इस तरह का हेल्थ, इतना सारा बार्ड्स को केयर करना, मतलब ये जो इम्प्रूव किया है दादा, मतलब दादा का लगाव, दादा का मेहनत, मतलब सिर्फ यूट्यूब चैनल में दादा 1 मिलियन किया है ये बात नहीं है, दादा ने बार्ड ब्रीडिंग फील्ड में 1 मिलियन से ज़्यादा डेवलपमेंट कर लिया है मुझे जो लग रहा है, क्योंकि मैं 3 साल पहले भी आके आया था, बीच में भी आया था, अभी भी आया हूँ। तो दादा ये कोई बढ़ावा नहीं है, ये कोई दादा तसल्ली देने वाला बात नहीं है दादा, भाई हार्ट कह रहा हूँ दादा, आप जो इम्प्रूव किया है दादा, आपने दिखा दिया है सभी को ये हो सकता है। तो आप लोग कोई भी डिप्रेस मत होइए, कोई भी ड्यूमोटिव मत होइए बार्ड ब्रीडिंग फील्ड पे, ठीक है। दीपंकर दा देखिए, आपको पता है 3 साल में दादा ने ये नहीं कोई तीर मारा है बा अचानक से कोई खजाना मिल गया दादा ने कर दिया है, नहीं फ्रेंड्स, मेहनत करके, तिल तिल करके, 1-2 बार्स करके दादा ने आज ये किया है। दादा आपको भी बताना चाहते हैं जो हम सबके पास भी हो सकता है। तो 2 लोग आ रहे हैं, आप लोग मतलब मोटिवेट के साथ, क्यों दीपंकर दा जब आए थे, जब शुरू किया था तब ये मोटिवेशन नहीं था, तब एक कॉन्फिडेंस नहीं था ये हो सकता है कि नहीं, फुल 100% रिस्क के साथ हम लोग काम करते थे दादा, अपना घर छोड़ के, अपना बिजनेस छोड़ के लग गया था, क्या होगा पता नहीं है, ये कहाँ जाके रुकेगा पता नहीं है, उस जगह से स्ट्रगल करना ये कभी बड़ा बात है। और अभी दादा इस साल से पैर दीपों का स्टोर ओपन किया है, जहाँ पे दादा को इसके लिए भी थैंक यू कहूँगा, क्योंकि देखिए बार्स हम लोग कभी कहीं भी जगह से ले आ सकते थे दादा, लेकिन उसका एक्सरसाइज मिलना हम लोग का थोड़ा प्रॉब्लम होता था, सिर्फ एक्सरसाइज नहीं, मैंने और भी देखा था कि देख रहा था कि वो जो नेस्टिंग बॉक्स बना है, ईच एंड एवरीथिंग, दैट इज क्वाइट क्रिएटिव, मैंने इससे पता चल रहा है कि वो कितना दिल से चिड़िया बर्ड्स को प्यार करता है दादा के। एक एक चीज़ मैंने जो नेस्ट तो बॉक्स तो सभी बनाते हैं, बट मैंने कुछ टाइम पहले देख रहा था उसका नेस्ट बॉक्स, समथिंग डिफरेंट। नहीं नहीं दादा का सक्सेस का ये भी एक राज है भाई, ये भी दादा ट्रेडिशन को फॉलो नहीं करते दादा, अपने से क्रिएटिविटी रहता, अपना दिमाग लगा कि इसको और बेटर कैसे किया जाता है चिड़िया के लिए, चिड़िया मतलब देखिए हम एक चीज़ बेच रहे हैं एक सोच से, लेकिन दादा जब उस चीज़ को यूज़ करते हैं दादा सोचते हैं और क्या करने से बार्स के लिए अच्छा होगा वही। तो 3 बजे आगे जब फर्स्ट टाइम आसी दीपंकर फार्मे, तक 3 मास मैंने घाड़े हाथ दिए ओके कोले नीते हुए, এবং তখন মেকআপ মানে তখন ওর চোখ ছিল মেকআপের দিকে, এবং একটা মেকআপ এসে ওকে আদরও করছিলো, তখন দীপঙ্কর দা বলছিল বা বৌদিও ছিল, যখন বৌদিও বলছিল যে পাখিকে মানে একদমই ভয় পায় না, সেই জায়গা থেকে 3 বছর এর বয়স আমি এসে যা শুনছি সারাক্ষণ নাকি পাখির সঙ্গে থাকে, এবং দীপঙ্কর দার থেকে বেশি মানে পাখির প্রতি ওর টান, প্রত্যেকটা পাখি দেখা, আর পাখি নাকি আমি শুনছি এর মাঝে 2 বার ওকে কামড়ে দিয়েছে এবং রক্ত বেরিয়েছে, সেই জায়গা থেকে কোনো ভয় নেই কোনো কষ্ট নেই, সেই জায়গা থেকে আমাদের প্রতিটা জিনিসও জানে কোথায় কী আছে, দেখুন মানে মানে একটা কথা আছে না বাপকা বেটা, হ্যাঁ সেরকমই ব্যাপার, আমার মনে হচ্ছে এ বড়ো হয়ে দীপঙ্করদাকেও ছাড়িয়ে যাবে মানে ছাপিয়ে যাবে সব দিক দিয়ে, তো এর জন্য আমাদের অনেক আশীর্বাদ আছে, এর সঙ্গে ভগবানের আশীর্বাদ আছে, এ বড়ো হয়ে একটা খুব বড়ো বাড়লাবার হোক, এটা আমার সবাইকে আশীর্বাদ করবো। আর মোটামুটি তৈরি হচ্ছে, যাদের দেখলাম আমি অনেকটাই তৈরি হয়ে গেছে, তৈরি হয়ে যাবে মোটামুটি, তুই তো হাই করে দাও একবার, হাই করে দাও বাবা। আচ্ছা আপ আচ্ছা বার্ড মতলব কেয়ারিং কে বারে মে আগে সোচ রে, আগে বার্ডস কো আপ আচ্ছা কেয়ারিং দেনা চাতে, তো বার্ডস তো বোল নেই সকতে, তো আপকো দিমাগ লাগা কে উনকা পালস কো সমঝনা হ্যায়, ও ক্যা কহনা চাতে হ্যায় ও আপকো সমঝনা হোগা, तभी जाके आप मतलब मैं जो कर रहा हूँ उससे कहीं गुना बेहतर आप भी कर सकते हैं, थोड़ा सा सोचना होगा, टाइम लगाना होगा, बार्ड्स को फील को अपना मतलब बार्ड्स का इमोशन समझना पड़ेगा तो आपने चाह रहा है यदि जंगल में जैसे एक मतलब नेस्ट बना के वहाँ अंडा ले करती है, तो जंगल का नेस्ट कैसे होता है, हम लोग जो ऐसे स्ट्रेट बॉक्स दे दिए एक होल स्ट्रेट जा रहा है, लेकिन लकड़ी का ऐसे होल बनाता है तो वहाँ बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी रहता है, ऐसे वहाँ जाके यहाँ ऐसे कॉन्सेप्ट में बनाएंगे तो उसका अंदर जब बार्ड जाएगा एकदम नीचे की ओर तो सोचेगा कि मैं यहाँ से आया वहाँ गया वहाँ गया, तो ये जगह एकदम सेफ है कि कोई भी बार्ड जब ब्रीडिंग में आता है तो उनका ये रहता है कि ऐसे एक जगह में अंडा ले करूं कि वहाँ आसानी से कोई पहुँच के मेरा अंडा या बच्चे को नुकसान ना पहुँचा पाए, तो तभी जाके उनका कॉन्फिडेंट मिलता है। और बर्ड्स ऐसा एक स्पेसीज है दूसरे मैमल्स की तरह नहीं कि मेट हुआ और प्रेगनेंसी आया उसको ले करना ही है, अगर कोई बर्ड चाहेगा फीमेल कि हाँ मैं अंडा ले करूँगी तभी ले करेगा, तभी जाके वो एक फॉर्म करके वो ले करेगी, नहीं तो 1000 बार अगर मेट भी होगा उसका एक फॉर्मेशन नहीं होगा,
तो सबसे पहले बर्ड का उस माहौल को जहाँ हम लोग रखेंगे वहाँ एकदम कंफर्ट रहना चाहिए, उनको सिक्योर्ड फील होना चाहिए, उसका कॉन्फिडेंट आना चाहिए कि यहाँ मैं सुरक्षित हूँ और मैं अगर अंडा ले करूँगी या अगर वहाँ से बच्चा हैच होगा तो वो एकदम सुरक्षित रहेगा, कोई उसको हानि नुकसान हार्म ना पहुंचा पाएगा। और उसी के साथ एक चीज़ मैटर करता है, मैं प्रैक्टिकली जो देखा व प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस किया कि हम लोग हर दिन जो डाइट देते हैं उसका पेरेंट्स अगर उस डाइट के साथ वो एग्री होता है कि अगर मैं बच्चा आएगा मेरा ये जो खाना हमको हर रोज़ मिल जाए सफिशिएंट है अपने बच्चे खिलाने के लिए, मतलब वैरायटीज क्वांटिटी के बारे में मैं नहीं बोल रहा हूँ कि वैरायटीज के ये सारे फूड खिला के बच्चे को सही तरीके से पाल पोस के मैं बड़ा कर सकता हूँ, तो वो भी एक कारण होता है कि मोटिवेट होता है ब्रीडिंग के लिए। ये सब फील्ड पर अगर सक्सेस होना है तो आपको भी सोचना पड़ेगा, इस तरह से आप बार ब्रीडिंग को लेकर सोचिए, सोच के आप एफर्ट दीजिए तो सभी सक्सेस हो पाएंगे। ये बात नहीं है दीपंगदा ही सक्सेस हुई और कोई सक्सेस नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं है। हम ये कह सकते हैं जी आप अगर सक्सेस होंगे तो किस लेवल पे बार्ड ब्रीडिंग को आप किस लेवल पे ले आ सकते हैं। अभी देखिए बॉलीवियन मैकाओ आपके सामने बैठा हुआ है, ये काफ़ी हाई कमे दे रहे हैं। दीपंगदा का इधर पे फ्रेंड मुझे मतलब मिला इतना लॉट्स ऑफ बर्ड, तो ये दीपंगदा कर चुके हैं, आप भी कर सकते हैं, ये इम्पॉसिबल नहीं है। इसीलिए दीपंगदा के पास आता हूँ, आप लोगों को मतलब मोटिवेट करने का कोशिश करता हूँ। ये हम लोग सिर्फ करना नहीं चाहते, हम लोग चाहते हैं ये सभी का पास बर्ड ब्रीडिंग अच्छा हो, सभी का पास बर्ड अच्छे से रहे, इसी वजह से हम लोग वीडियो करते हैं, कवर करते हैं, इतना सारा काम देके अभी हम लोग ये मतलब इसको इन्जॉय छोड़ के बाद दूसरों को इंटरटेनमेंट छोड़ के वीडियो बना रहे सिर्फ आप लोगों को इनकरेज करने के लिए, आप लोग को मोटिवेट करने के लिए। मतलब यहाँ से बर्ड रखने से जैसे मेंटली रिफ्रेशमेंट होते हैं, जो शौक है वो भी पूरा होता है, मेंटल स्ट्रेस दूर होता है, उसी के साथ अगर सही लगन से करेंगे तो यहाँ से एक आर्मी का सोर्स भी हम लोगों को मिल सकता है, क्योंकि ऐसे कुछ कैटेगरी का लोग हैं जिन लोगों को मेंटली रिफ्रेशमेंट का ज़रूरत होता है, वो लोग घर में बार्ड रख के मेंटली रिफ्रेश होते हैं, और उन लोगों को बार्ड देने के लिए ऐसे हम जैसे लोग हैं, ब्रीडर है, बहुत सारे लोग घर में बार्ड रखते हैं, वो अच्छे से ब्रीडिंग कराता है, वो ऐसे उन लोगों को सेल करके कुछ अर्निंग भी हो जाता है, और बार्ड्स का अच्छा केयरिंग के लिए उनका तो हज़ारों एक्सेसरीज होता है, अच्छा खाना होता है, वो सब मैन्युफैक्चरिंग में बहुत सारा लोग लग जाते हैं, मतलब एक अर्निंग जेनरेट एक सिस्टम अच्छे से बन जाता है, लोगों का मेंटल रिफ्रेशमेंट के साथ प्यार के साथ एक सोर्स ऑफ अर्निंग भी मिलता है। एकदम दादा एकदम एकदम। तो ठीक है, एक चीज़ से मैं देखना चाहूँगा, हम लोगों को छोड़ के देखिए रुद्र को देखिए, वो पूरा गया है, हर एक बार्ड को खाना देने का कोशिश कर रहे हैं फ्रेंड, मैं कब से देख रहा हूँ उसको, नोटिस कर रहा हूँ, वो हर एक केज में जा रहा है, खाना देने का कोशिश कर रहा है। हाँ देखिए मतलब बार्ड के साथ कितना लगाव हो गया, इतना दीपंगदर का लड़का है, ये तो मतलब मतलब नॉर्मल था भाई, ये तो एकदम होगा, हम लोग को भी पता था, लेकिन आप अभी देखिए प्रैक्टिकली ये मैं देख रहा हूँ किसी चीज़ पे इसका ध्यान नहीं है, हर एक बार्ड्स का पीछे ध्यान दे रहा है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, खाने देने का कोशिश कर रहा है, कौन क्या कर रहा है, सबको कॉपी कर रहा है, मतलब इस उम्र पे इतना केयरफुल भाई, इतना केयर बार्ड्स के लिए। ये दीपंगदा का लड़का है, शायद इसी वजह से मैंने बचपन में कहा था इनबॉर्न बर्ड लवर, शायद वही सच हो रहा है, FN बर्ड लवर होगा, ये तो एकदम अभी श्योर हूँ मैं। तो ठीक है अभी अभी इस पे हाँ अभी इस पार्ट को यही पे ख़त्म करते हैं, क्योंकि देखिए बार्ड्स तो काफ़ी टाइम देखे हैं, आप लोग भी आते हैं देखते हैं, दीपंगदा भी वीडियो करते हैं, हाँ मैंने भी देखा हूँ कोलकाता लाभ में, काफ़ी टाइम मैं दीपंगदा का कोई मैं आज जो देखना चाहता हूँ वो जो दीपंगदा जो स्टोर किए हैं, किस तरह से किए हैं, किस तरह से उसको ऑर्गेनाइज किए हैं, किस तरह से डिलीवरी करते हैं ऑल ओवर इंडिया पे, हम लोग को अगर चाहते मतलब चाहिए, आप लोग को अगर चाहिए तो किस तरह से हम लोग को मिलेगा, वही थोड़ा इन्फॉर्मेशन दीपंगदा से लेंगे, ताकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं फिर से थैंक यू करना चाहूँगा दीपंगदा का, इस तरह को स्टोर करने के लिए काफ़ी सारा लोगों का काफ़ी सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया क्या चौधा, हाँ क्योंकि हम लोग को इमरजेंसी में काफ़ी सारा चीज़ मिलता नहीं है जो काफ़ी एसेंशियल है, और दीपंगदा को आप पता है जो भी काम करते हैं नेकी का साथ और एफर्ट के साथ, तो हम लोग आग बंद करके कोई भी चीज़ बोलेंगे दीपंगदा भेज दो तो हम लोग को मिल जाएगा, इतना हम लोग का भरोसा है, नॉट ओनली एसेंशियल प्रॉपर चीज़ राइट। तो इसलिए मैं हम लोग मतलब मेन देखना चाहते हैं दीपंगदा का स्टोर कैसे क्या, दादा नया शुरू किया है अभी तो टोटली ऑर्गेनाइज कर नहीं पाए, लेकिन जितना भी कर पाए वही सब कुछ कवर करेंगे, लेकिन वो नेक्स्ट पार्ट पे वो तो मतलब
मतलब ऑफलाइन उतना नहीं होता है इसके लिए, शोरूम वगैरह उतना अच्छा नहीं है, लेकिन स्टॉक है बहुत और जो होता है तो ऑनलाइन के थ्रू ही, सारे कुरियर के थ्रू ही डिलीवरी होता है। अदर सब कुछ ऑनलाइन ही भेजना पड़ेगा आपका, आसपास अलग बात है, हम लोग कलकत्ता है आउट ऑफ कलकत्ता, सबको तो आपको कुरियर करना ही पड़ेगा, इतना दूर से तो कोई आ नहीं आ नहीं सकता। और एक चीज़, अगर आपके पास लोकल मार्केट है, लोकल मार्केट से आपको वो सारा चीज़ मिल रहा है तो वहाँ से आपको थोड़ा सा तो सस्ता में मिलेगा, क्योंकि एक ट्रांसपोर्टेशन चार्ज रहता है, कुरियर चार्जेस रहता है, पैकेजिंग रहता है, तो ये सब चीज़ मैं पहले क्लियर कर रहा हूँ, क्योंकि अगर अविनाश दा बोलेंगे बहुत सारा लोग जाएंगे, लेकिन ऑनलाइन साइट से हर एक प्रोडक्ट का प्राइस क्वालिटी का हिसाब से बहुत कम है, अमेजन फ्लिपकार्ट वगैरह वगैरह जहाँ आप ढूंढेंगे, लेकिन ऑफलाइन में अगर कोई मार्केट में जाके कांगनी दाना, कांगनी सीड्स अगर ख़रीदने के लिए जाएंगे तो जिस प्राइस में मिलेगा 1 kg के लिए, वहाँ थोड़ा सा देखेंगे तो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। नहीं नहीं, एक